तुलसी या संसार में कर ली जो दो काम। तुलसी या संसार में कर ली जो दो काम। छक्के भोजन कीजिए मुंह ढक के आराम। मुंह ढक के आराम द्वार पे ये लिख दीजिए, सोए रहे हूं अभी मोए दर्शन मत दीजिए। जागे सो पावे नहीं, सोवे सो सुख पाए। जननी ऐसो पूत जन, परते ही खर्राए। जननी ऐसो पूत जन, परते ही खर्राए।